अस्सलामुअलैकुम, आई एम राबिया नूर, आई एम साइकोलॉजिस्ट। आज का हमारा टॉपिक गलती लड़की की भी है। लड़की ने आपसे नंबर मांगा और आपने दे दिया। लड़के ने तस्वीर मांगी और आपने दे दी। फिर लड़की ने सोचा क्यों ना वीडियो कॉल का कहा जाए। जब उसने आपसे वीडियो कॉल करने को कहा तो आपने कर ली। क्यों? क्योंकि आपके नजरिए के मुताबिक ये अब जदीद दौर है। फिर लड़के ने कहा क्यों ना कहीं बाहर घूमने चलते हैं। आप अपने वालिदैन को धोखा देकर लड़के से मिलने चले गए। लड़के ने बाग में आपकी बहुत सारी तारीफें की, आपको सरसब्ज बाग दिखाए। उसके बाद आप जूस कॉर्नर पर पहुंच गए। लड़के ने बिना आपके परमिशन के आपको हाथ लगाया और आपने उसे कुछ नहीं कहा क्योंकि ये अब जदीद दौर है। फिर लड़के ने होटल में कमरा लेने की बात की और आपने शर्माते हुए, नहीं शादी से पहले तो ये सब अच्छा नहीं लगता ना, लेकिन 2-3 बार कहने पर आप मान गई। आप होटल के कमरे तक पहुंच गई अपने वालिदैन को धोखा देकर। आप अंडरस्टैंडिंग के नाम पर दुल्हा दुल्हन बन गए। फिर एक दिन क्या हुआ? फिर एक दिन झगड़ा हुआ और सब खत्म। और इस तरह के हराम रिश्तों का यही नतीजा होता है। लेकिन यहाँ सरासर मर्द गलत है, वो भेड़िया है, वो मुजरिम है, क्योंकि उसने आपके साथ गलत किया है। आप तो एक छोटी सी बच्ची हैं जिसे कुछ समझ नहीं आ रहा, जिसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा। ना तो आपने उसे नंबर दिया था, ना आपने उसे तस्वीर सेंड की थी, ना आप उससे मिलने गई थी, ना आप होटल के कमरे तक पहुंच गई थी। वो आपको जबरदस्ती उठाकर लेकर गया था। ये सब आपको पता है। होटल के कमरे में मोहब्बत के अफसाने नहीं लिखे जाते, वहां दीनी तालीमात नहीं सिखाई जाती। जब आप खुद भी तैयार हैं तो इसे रेप का नाम मत दें, इसे सेक्सुअल हरासमेंट मत कहें, इसे इंजॉयमेंट कहें, इसे एंटरटेनमेंट कहें, इसे फैशन कहें, इसे मॉडर्निज्म कहें, इसे टाइम पास भी कहें, लेकिन इसे रेप हरगिज ना कहें।